There is the story that every parent should know, every human being should know, and every Muslim must know. And that's the question that everyone is asking me. उनको पता भी नहीं है, सवाल वो वही कर रहे हैं। वो गारे हिरा के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकेले में बैठ के दुनिया से आइसोलेट होके कायनात पे गौर करने वाला बंदा कायनात के अंदर जाता है, खुले आसमान में सितारों को देखता है, फिर जंगलों में और सहराओं में सफर करता है। गार में जाने वाला बंदा कायनात पे नहीं, अपने अंदर झांक रहा होता है। ये असली क्वेस्ट है जो कि आप सबको एज ह्यूमन बीइंग सबसे बड़ी सुन्नत है कि किसी भी बड़े काम से पहले आपको पहले अपना आप ढूंढना पड़ेगा। 15 साल तक, 10 साल का असना जो हमें रिकॉर्डेड है हमारे पास, 10 साल तक अगर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने अंदर